अस्सलामुअलैकुम, वेलकम टू माय चैनल हिलाल गोट्स फार्म। तो आज मैंने एक वीडियो रिकॉर्ड किया था जिसमें बकरा बकरी को क्रॉस कर रहा है, और इसमें छोटी सी नॉलेज भी दूंगा आपको कि कितनी बार क्रॉस करवाना चाहिए बकरी को, 2 बार, 3 बार, 1 बार, और उसके लिए बकरा कौन सा चाहिए, कितनी उम्र का चाहिए। तो शुरू करते हैं। शुरू करने से पहले एक रिक्वेस्ट है आप सबसे, जो मेरे चैनल पे नया है वो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को लाइक करें। तो शुरू करते हैं वीडियो को। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो अच्छा, जब बकरी क्रॉस करने पे आती है तो उसकी जो निशानी होती है, जहाँ से बकरी पेशाब करती है वहाँ से पता चल जाता है उसकी जगह, जो पेशाब करती है ना जहाँ से, तो वो जगह उसकी बिल्कुल सूजी हुई होती है। बिल्कुल साफ पता चल जाता है कि भाई इसको अभी क्रॉस होना होता है, ठीक है। और दूसरी जो निशानी होती है, ये बहुत चिल्लाती है, शोर मचा देती है कि भाई मुझे क्रॉस करवाओ। तो ये दूसरी निशानी है। तो ये जब निशानियाँ ज़ाहिर हो जाएं तो आपको चाहिए कि बकरी क्रॉस करवानी है। तो ये एक बंदा लेकर आया था फील्ड पे बकरी क्रॉस करवाने के लिए। बोल रहा था भाई घर पे बैठी हुई थी तो बहुत चिल्ला रही थी, तो लेकर आया था। मैंने सोचा भाई इस पर ही वीडियो बना लेते हैं आज। तो आपके सामने है, ये बकरा जो है तकरीबन बूढ़ा है, इसमें इतनी ताकत नहीं है, लेकिन क्रॉस कर लेगा बकरी को। अभी ये तो बूढ़ा है, तो इसकी जगह अगर कोई नया बकरा होता तो वो 5 मिनट भी नहीं लगाता, और इसने तकरीबन 10-15 मिनट लगा दिए थे। वीडियो तो मैंने छोटा बनाया है, लेकिन इसने 10-15 मिनट लगा दिए थे। देख सकते हैं आप, अगर कोई नया बकरा होता तो वो 5 मिनट 4 मिनट ले लेता क्रॉस करने में, लेकिन ये कमज़ोर था, फिर भी इसने क्रॉस कर दिया था। और बकरी को कितनी बार क्रॉस करवाना चाहिए? तकरीबन 3 बार इसको क्रॉस करवाना चाहिए, ठीक है, लाजमी है। तो अभी वीडियो देख लें आप, बकरा कैसे क्रॉस करता है बकरी को। देखिए ये कितनी देर कर रहा है क्रॉस करने में। बूढ़ा बकरा है और कमज़ोर है, इसलिए टाइम लगा रहा है। नया बकरा होता तो 4-5 मिनट भी ज़्यादा लेता। अभी देखिए चढ़ने की कोशिश कर रहा है, लेकिन उधर से नीचे आ रहा है। बहुत टाइम लगा रहा है, बहुत टाइम। अभी ये सिर्फ ऐसे ही ऊपर चढ़ा था, उसकी क्रॉस नहीं हुई। नहीं, इस बार भी नहीं हुआ। नहीं, इस बार भी क्रॉस नहीं किया इसने सही से। अभी देखते हैं क्या करता है। हाँ, ये लग गया। अच्छा, पहली बार इसने किया था
एक बार क्रॉस किया था, अभी दूसरी बार ये हो गया। अभी तीसरी बार देखते हैं कब करता है। अच्छा, जब इसकी निशानी आपको पता नहीं तो वो कैसे पता चले कि भाई ये क्रॉस कर चुका है बकरा? अच्छा, जब ये क्रॉस करने पे आता है तो ये पूरी ताकत से बकरी को मतलब धक्का देता है और बकरी जो है ना कुबड़ी हो जाती है। तो ये निशानी है कि बकरी लगी है या नहीं। अच्छा, अभी कोने पे लेके जा रहा है उसको। दूसरा बकरा भी आने की कोशिश कर रहा था लेकिन वो छोटा है। वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब लाजमी करिएगा। थैंक यू।